मैं मेरे फैंस को बहुत प्यार करता हूँ। मेरे फैंस मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। मेरे फैंस ये, मेरे फैंस वो, फैंस फैंस फैंस, यू नो व्हाई। आज के टाइम में कोई 10 सेकंड की रील भी पूरी नहीं देखता, और आप पिछले 10 सालों से मेरे साथ हो, और ये 10 सालों में आपने मेरे हर गाने को सुना, मुझे इतना सारा प्यार दिया। तो अब मेरी बारी है, मैं लेकर आ रहा हूँ एक स्पेशल शो विच इज कॉल्ड साउंड ऑफ लव बाय दर्शन रावल फॉर यू, और ये सबसे पहले हो रहा है I'm coming to Pune on 10th of May. See you all there.